मुख्यमंत्री व्यक्तिगत सचिव श्री के पांडियन को नाँ आज गोटे प्रिविलेज मोशन प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर ऑफ पार्लियामेंट पृष्ठा नंबर 278 अनुसार ईच हाउस ऑफ द पार्लियामेंट हैज आल्सो हाउस of the legislature of the state has the power to secure the attendance of persons on matters of privilege and to punish for breach of privilege or contempt of the house and commit the offender to the custody. जदि विधानसभा चाहिए भर्सना करें कस्टडी को पठा जापर उत्तर प्रदेश में गोटे घटना कर आईएएस अफिसर मैंने कस्टडी को पठाई।